हेलो दोस्तों, जय हिंद, जय श्री राम, जय बड़कनाथ। आप देख रहे हैं बड़केड़ी चैनल। और दोस्तों, उज्जैन के महाकाल, कालों के काल, महाकाल, कष्टों को भी निवारण कर देने वाले महाकाल की नगरी उज्जैन, ये है भारत माता। उज्जैन में एक ही मंदिर, भारत माता मंदिर। दोस्तों, अब हम आपको लेकर चलते हैं। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो, सब्सक्राइब कर लें। ये है भगवान शिव दृश्य, और हम इस समय उज्जैन की नगरी, महाकाल की नगरी में। और दोस्तों, बड़ा ही रिस्क हो गया था एक जगह जब मैं कैमरा लेके महाकाल मंदिर के अंदर गया। कैसे मैंने रियल भस्म आरती देखी, और बड़ा ही रिस्क हो गया था। मुझे कैमरा ले जाना मंदिर के अंदर अलाउ नहीं है किसी को भी। मैंने ये बड़े ही मुश्किल से आप लोगों के लिए सिर्फ ये वीडियो बनाया है। दोस्तों, कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, यहाँ हाई सिक्योरिटी, हाई सीसीटीवी कैमरा, हाई क्वालिटी में लोग देखने को मिलते हैं। हाँ, यहाँ बहुत ही सिक्योरिटी, बहुत ही निगरानी है। ये है शंख द्वार। यहाँ से भीड़ कम से कम, ये लाइन आपको सामने दिख रही है, बहुत पीछे तक है। और अब हम जा रहे हैं कहाँ? भारत माता मंदिर। ये है भारत माता मंदिर और इंडिया मदर टेम्पल। अब हम भारत माता मंदिर के अंदर प्रवेश करते हैं। इसमें लिखा है स्वागतम, वेलकम। ये भारत का नक्शा बना हुआ है, जो कि ये दर्शाता है कहाँ से, कौन से ज्योतिर्लिंग से कहाँ से मिलकर कौन सी नदी यहाँ से बहती है, कौन सी नदी यहाँ से आई हुई है। दोस्तों, ये पूरा भारत का नक्शा बना हुआ है। ब्यूटीफुल मैप्स, इंडिया मैप्स। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, ये देखो कांची और वगैरह वगैरह नदियों के नाम लिखे हुए हैं, तो आप लोग देख सकते हैं। और अब हम भारत माता मंदिर के अंदर खड़े हुए हैं। यहाँ बाहर का व्यू देखिए, कितना ब्यूटीफुल सीन। ये देखिए भारत माता मंदिर, उज्जैन की नगरी, महाकाल की नगरी दोस्तों। और दोस्तों, इसे 51 शक्तिपीठों में से भी उज्जैन को दर्जा मिला, क्योंकि यहाँ माता सती के लिप्स यानी कि ओंठ गिरी हुई थी। और दोस्तों, उज्जैन की नगरी 51 शक्तिपीठों में से 18वां शक्तिपीठ माना गया है उज्जैन को। और यहाँ माता सती के लिप्स, ऊपर वाला जो लिप्स था वो गिरा था। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं, हमारे साथ हैं कैमरामैन विक्की फौजी। और दोस्तों, उज्जैन की नगरी में आप मंदिर के अंदर महाकाल की नगरी, महाकाल के मंदिर में हम आपको थोड़ी ही देर में वहाँ का व्यू दिखाएंगे, वहाँ का सीन दिखाएंगे। और दोस्तों, ये हो रही है भस्म आरती। कैसे भी मैंने इस आरती को अपने कैमरे में दोस्तों कैप्चर किया है, महाकाल को, रियल महाकाल को। और बड़ा ही मुश्किल पड़ गया था मुझे, लेकिन रिस्क होता है। अब हम चलते हैं बाहर मंदिर के। ये यहाँ दुकानें मिलती हैं आपको। यहाँ देश विदेशों से भी और कई राज्यों से लोग, यहाँ तरह तरह के लोग आते हैं, तरह तरह के भक्त आते हैं, और तरह तरह की भाषाएं सुनने को मिलती हैं। उज्जैन की नगरी बड़ी प्यारी नगरी है, महाकाल की नगरी। और दोस्तों, यहाँ हर प्रकार की पूजा सामग्री इत्यादि दुकानें लगी रहती हैं। हर प्रकार की अस्त्र शस्त्र आपको मिलेंगे। कोई भी शस्त्र लेना हो, इनमें कोई भी शस्त्र में कोई भी धार नहीं होती ये। और आप थोड़ी ही आगे चलेंगे, या खाने का स्टॉल है जो कि शुद्ध शाकाहारी यहाँ मिलता है आपको। यहाँ मिलता है हर प्रकार का पराठा, गरम गरम खाओ, सर्दी का मौसम है। और
ये हैं वस्त्र महाकाल के नाम के सभी वस्त्र छापे खाने हैं। और दोस्तों अब हम आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं। यहाँ पूजा सामग्री की बहुत ही दुकानें हैं। यहाँ सबसे ज़्यादा खाना का स्टॉल ज़्यादा है और धार्मिक दुकानें ज़्यादा हैं और घूमने की अच्छी जगह है। मैं अपनी जगह पर आ चुका हूँ क्योंकि मैंने यहाँ अपने जूते उतारे थे, बैग रखा था, यहाँ जमा करवा लेते हैं। और अब हम चलते हैं। ये अभी महाकाल की नगरी जो कि उज्जैन की गलियों में ही हम घूम रहे हैं और यहाँ का व्यू देखने को बड़ा ही अच्छा लगता क्योंकि हमारे पास समय कम था और प्लेस घूमने के लिए काफ़ी बचे थे। लेकिन मैं काल भैरव मंदिर में भी गया थोड़ा, लेकिन वहाँ पर मैंने क्या देखा, बहुत भीड़ थी क्योंकि संडे का दिन था। संडे को देख सकते हैं आप लोग, पैर रखने को भी जगह नहीं मिलती है। दोस्तों कभी भी आप जाएं तो ऐसे टाइम जाएं जब शांति हो, लोगों की भीड़ ना हो। दोस्तों ये है काल भैरव मंदिर। आपको दूसरे वीडियो में देखने को मिलेंगे और भी वीडियो हमारे साथ ऐसी बनी रहें। बटुक केडी चैनल देख रहे हैं आप, घर बैठे मिलेगी हर न्यूज। जय जय श्री राम, जय बटुकनाथ।